आज मैं आपको ऐसे 5 फूड बताऊंगा जो हम इंसान तो खाते ही खाते हैं, लेकिन हम अपनी बिल्लियों को भी दे सकते हैं और इनके लिए वो फूड बहुत ज्यादा हेल्दी है। नंबर 1 पे जो फूड है जो कि सबसे ज्यादा हेल्दी है कैट्स के लिए, वो है मीट। अब मीट के अंदर आप लोग चिकन का इस्तेमाल कर सकते हैं, बीफ कर सकते हैं, मटन कर सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को प्रेफर करूंगा अगर आपने स्टार्ट करवाना है तो आप लोग हमेशा चिकन से स्टार्ट करें, इसको बॉईल करें और साथ में यखनी लाजमी दें। चिकन और यखनी के साथ आप लोगों ने हमेशा अपनी कैट को फाइबर लाजमी देना ताकि उसको कॉन्स्टिपेशन ना हो। और फाइबर के अंदर जो चीज़ है वो है पम्पकिन, जो कि हमारी दूसरी आइटम भी है। पम्पकिन बहुत अच्छा रहता है इनके पेट के लिए और इनको कभी भी जो है वो कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देता। और थर्ड नंबर पर आ जाता है आपके पास बॉइल्ड एग।